डोरेमोन की चड्डी की कसम दोस्तों, ये सच्ची कहानी है। बिल्ले ने एक छोटे पिगी को किसान से चोरी किया। बिल्ला पिगी को घर लेके आया। पिगी को भूख लगा था, इसलिए बिल्ले ने पिगी के लिए किसान से दूध चुराया। बाप रे बाप। बिल्ले ने फिर पिगी का अच्छा देखभाल किया। बिल्ले ने पिगी को अपने सगे बेटे जैसा समझा और उसे बड़ा किया। बिल्ले ने फिर पिगी को बोला, तुम्हारे दोस्तों को भी मैं किसान से छुड़ाऊंगा, नहीं तो किसान सभी को खा जाएगा। बिल्ले ने कहा, मैं सबको बचाऊंगा, सबको बचाऊंगा, सबको बचाऊंगा। पिगी ने बिल्ले की मदद से अपने दोस्तों को किसान के हाथ से छुड़वाया। बाप रे बाप। यहाँ पे कहानी का ट्विस्ट आता, बिल्ला असल में विलन निकला। मैंने सभी पिगी लोगों को इलेक्ट्रिक शॉक देके मार दिया। क्या होगा, क्या होगा, क्या होगा, क्या होगा, क्या होगा? अब कुछ नहीं होगा, बिल्ले के लिए दावत होगा। बिल्ला मस्त तेल में फ्राई करके पिगी लोगों को खाएगा। कहानी से एक ही सबक मिलता कि जान है तो जहान है। इससे मुझे याद आया, मुझे हगने को लगा, मैं हगने को जाता। बाय बाय बाय।